हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। एंड आपका एक रिक्वेस्ट आया हुआ था कि मैं स्नीजिंग चैलेंज करूं। सो मुझे इसके बारे में पता नहीं था, बट मैंने पता किया एंड आज मैंने 5 स्नीजिंग चैलेंज लिया है। नेक्स्ट पार्ट में कोशिश करूंगी इससे ज़्यादा लेने का, बट मेरे पास स्नीजिंग पाउडर नहीं है। बट मैं यहाँ पे टूथपिक यूज़ कर रही हूँ एंड देखते हैं इससे मैं कितना कर पाती हूँ। सो लेट्स ट्राई। एंड ये वाला जो आप देख रहे हो ना, इसका चैलेंज ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हो। इसका लिंक मेरे आपको आई बटन में मिल जाएगा एंड रेस्ट ऑफ द वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। इससे तो सर्दी ही होने वाली है मुझे लग रहा है। मैं एक्चुअली डाल ही नहीं पा रही हूँ। आप देख सकते हो इससे मुझे छींक तो बिल्कुल नहीं आ रही है, बट मुझे आंसू आ रही है। देखिए, एक बार और ट्राई करती हूँ। मुझे लगा कि अंदर चल गया क्या। रुक गया। सब 5 में मुझे लग रहा है मैंने एक ही किया है, पता नहीं। रेस्ट ऑफ द वीडियो में देखिए। मैं सिर्फ 3 मिनट का चैलेंज ले रही हूँ इसमें, एंड 3 मिनट में मैं क्या कर पाती हूँ वो आप लोग भी देख लो। 5 बार मैं स्नीज कर पाती हूँ, छींक पाती हूँ या नहीं इसके हेल्प से। सो लेट्स सी। ये मुझे लगा आने वाला, पर ठीक से आया नहीं, इसलिए मैं ऐसे काउंट नहीं कर सकती। सिर्फ अभी तक मैंने एक ही किया, 3 मिनट होने वाले भी है। सो 2 बार मैंने ऑलरेडी छींक लिया, बट अच्छे से एक बार भी नहीं आया, ऑनेस्टली मैं बताऊँ तो। मैं ये चैलेंज बिल्कुल हार गई हूँ, क्योंकि ये चैलेंज मुझसे पूरा नहीं हो पाया। 5 स्नीजिंग चैलेंज मैंने लिया था, बट मैं 2 ही बार कर पाई, वो भी पूरा अच्छा से नहीं हो पाया मुझसे। एंड नेक्स्ट टाइम इसको सेकंड पार्ट में भी ट्राई करूँगी कुछ और चीज़ से। आज मैंने इससे ट्राई किया था, अब देख सकते हैं टूथपिक से। नेक्स्ट टाइम कोशिश करूँगी दूसरी चीज़ से ट्राई करने का। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट चैलेंज के साथ। एंड अगर आप लोगों को कोई चैलेंज चाहिए तो आप लोग यहाँ कमेंट डाउन कर सकते हो। मैं ज़रूर कोशिश करूँगी कि आपके चैलेंज को मैं एक्सेप्ट कर पाऊँ। ओके, आप चाहो तो मेरे इंस्टाग्राम और एफबी पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। फिर नेक्स्ट वीडियो में बाय।